देखते हैं अंदर से कैसा है। अंदर से कुछ ऐसी है। वाह, चलो मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। इसमें आपको सबसे पहले दिखेगी एक रिमोट कंट्रोल का, उसके बाद इसमें एक वॉच है और उसमें इसके बाद सबसे अच्छी ये कार है। और इसका टायर ये बड़ा भी होता है गाइस। इसका टायर बड़ा भी होता है और छोटा भी हो जाता है। चलो आपको दिखाते हैं, ये देखो। और भी इसके बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स हैं। और इस रिमोट में सबसे टॉप वाला बटन है ये हमको बताते हैं ये अपने आप चल सकती है। ये अपने आप चलती है। मैं आपको चलवा के दिखाती हूँ। मैं आपको यहीं पे सबसे पहले इसका डेमो दे रहा हूँ। ये अपने ये घूम सकती है अपने आप ऐसे रोल। और उसके बाद ये ऐसे ड्रिफ्ट टाइप भी घूम सकती है रोल। और इसके बाद आप इसको इससे आगे पीछे कर सकते हैं। ऐसे करोगे तो ये अपने आप घूमती है। अगर इसमें एक बूस्ट होता है पर वो लाइट होती है, एक बूस्ट। बाहर इसको टेस्ट करते हैं। आ जाओ। मैं ये वाला बटन दबा रहा हूँ, ये अपने आप चलेगी। ये देखो, ये अपने आप चलेगी। मेरे को तो ये कार अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी होगी तो मैं ये आपको डिस्क्रिप्शन में भेज दूंगा, आप बाय कर सकते हो वहाँ से। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए। थैंक यू, बाय। फिर बाद में देख सकते हो, मैं कुछ भी नहीं दबा रही हूँ, अपने आप चलता है।